Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In this video, we are going to discuss Muslim philosopher Al-Farabi, and we will particularly focus on Farabi's political thoughts. But before we get started, we want to give a big thank you to everyone who has subscribed already. We really appreciate it. And if you haven't subscribed yet, we hope you will, so that you will never miss any of the new videos. الفارابی کی ارلی لائف کے بارے میں ہم بات کریں تو الفارابی کا جو اصل نام تھا وہ تھا ابو النصر الفارابی اور ہی از سیڈ ایز فاؤنڈر آف فلاسفی ود ان اسلامک ورلڈ یعنی کہ وہ سب سے پہلے اسلامک فلاسفر تھے اور پیدا ہوئے 870 میں ڈائیڈ 950 میں 80 ایئرز ان کی ایج تھی ایٹ دا ٹائم آف ہز ڈیتھ اور انہوں نے اپنا جو زیادہ ٹائم تھا وہ گزارا بغداد میں اور جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو اس وقت وہ ڈمسکس یعنی کہ دمشق میں موجود تھے اگر ہم دیکھیں تو فارابی کی زندگی میں ہمیں بہت زیادہ ورسٹیلیٹی نظر آتی ہے ہی واز کوائٹ این انٹیلیجنٹ مین آپ دیکھیں کہ انہوں نے بہت سارے ایریاز کے اوپر کام کیا جس کے اندر ہم دیکھ سکتے ہیں فلاسفی لاجک پالیٹکس میتھمیٹکس فزکس روٹ بکس آن میوزک انہوں نے میوزیکل پیسز کمپوز کیے سائیکالوجی کے اوپر کام کیا میٹا فزکس کے اوپر اس کے علاوہ پلیٹو اور ایرسٹاٹل کے جو کچھ رائٹنگس تھیں ان کو ٹرانسلیٹ بھی کیا فارابی کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک بار ابو سینا کو ایرسٹاٹل کی کچھ میٹا فزیکل چیزیں سمجھنے میں مشکل ہو رہی تھی اور وہ بالکل ان کو کمپریہینڈ نہیں کر پا رہے تھے تو انہیں الفارابی کی ایک رائٹنگ ملی اور انہوں نے وہ لی اور اس کو پڑھا تو اس کے بعد ان کو ایرسٹاٹل کی لکھی ہوئی میٹا فزیکل چیزیں سمجھ میں آنے لگیں فارابی کو معلم الثانی بھی کہا جاتا ہے یعنی کہ دا سیکنڈ پرسیپٹر یا پھر جو دوسرا استاد ہے پہلے استاد کا لقب ایرسٹاٹل کے پاس ہے اور ان کو کہا جاتا ہے ہی واز دا پیرنٹ آف آل سبسیکوئنٹ عربک فلاسفرز جیسے اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ابھی کہ فارابی جو تھے ہی از سیڈ ٹو بی فاؤنڈر آف فلاسفی ان اسلامک ورلڈ تو ان کے بعد آنے والے جتنے بھی عربک فلاسفرز ہیں ان کو فارابی کو ان کا پیرنٹ کہا جاتا ہے اس کے علاوہ پلیٹو جو کہ ویسٹرن پولیٹیکل فلاسفر ہیں ویری ریناؤنڈ ان کی جو ورکس تھے ریپبلک اور لاز ان کو فارابی نے ٹرانسلیٹ کیا عربک میں اور اس کے بعد وہ پروپوننٹ یا سپورٹر بھی تھے تھیوری آف سوشل کانٹریکٹ کے جیسے کہ ہوبز جو کہ ایک ویسٹرن پولیٹیکل فلاسفر ہیں انہوں نے سوشل کانٹریکٹ کی تھیوری پیش کی تھی اسی طرح فارابی نے اس سے ملتی جلتی ایک تھیوری پیش کی جس کو کہتے ہیں کہ میوچل رننسیشن آف رائٹس سوشل کانٹریکٹ بیسیکلی ہے کہ افراد جس معاشرے میں یا جس سوسائٹی میں رہتے ہیں وہاں پہ امن و امان کے وہ ذمہ دار ہیں اور امن و امان کی تشکیل کے لیے ان کو اپنی کچھ ذمہ داریاں نبھانی ہوں گی ان کے اوپر کچھ مورل اور پولیٹیکل آبلیگیشنس ہوں گی وہ ایک معاہدے کے تحت وہاں پہ رہ رہے ہوں گے کہ اگر وہ یہ کام کریں گے تو اسٹیٹ ان کو ان ریٹرن یہ چیز پرووائڈ کرے گی اس طرح کیا ہوگا کہ آپس میں ان کے ایک ہارمنی آ جائے گی کیاوس کی سچویشن نہیں ہوگی فارابی کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہی ہیز پریزنٹڈ نیو پلیٹونک آئیڈیاز یعنی کہ جو پلیٹو تھے اس سے فارابی کافی امپریس نظر آتے ہیں فارابی نے ان کی رائٹنگس کی ٹرانسلیشن بھی کی ہے جبکہ ایک ان کی رائٹنگ ہے لاز جس کو انہوں نے سمرائز بھی کیا ہے تو پلیٹونک آئیڈیاز سے فارابی انفلوئنسڈ یا انسپائرڈ نظر آتے ہیں لیکن انہوں نے صرف پلیٹونک آئیڈیاز کو کاپی نہیں کیا انہوں نے ان پلیٹونک آئیڈیاز کو ماڈیفائی کیا ہے انہوں نے وہ جس جہاں پہ معاشرے میں رہتے تھے وہاں کا جیسا ماحول تھا جس طرح کے پولیٹیکل ٹرموائل تھی جو حالات تھے ان کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جو خود چیزیں لکھیں اس کے اندر اس ماڈیفیکیشن کی اور یہ بتایا کہ اس طرح کی سچویشن ہو تو کس طرح سے ماڈیفائی کیا جا سکتا ہے اگر پلیٹونک آئیڈیاز کو دیکھیں تو وہ بہت آئیڈیل ہیں تو فارابی نے صرف ایک آئیڈیل ہی نہیں ایک پریکٹیکل اسٹیٹ کس طرح سے ہونی چاہیے اور پریکٹیکلی اس کو کیسے اپلائی کر سکتے ہیں وہ بھی بتایا جبکہ اگر ہم پلیٹونک تھاٹس دیکھیں تو اس کے اندر صرف آئیڈیل سچویشنز ہی ہیں وہ پریکٹیکلی اپلیکیبل نہیں ہیں تو اس لیے وی کین سے کہ پلیٹو فارابی واز انسپائرڈ بائی پلیٹوز ان سیٹنگ اپ ہز آئیڈیل سٹی اور ماڈل اسٹیٹ لیکن وہ ماڈیفیکیشن ہے ان کی رائٹنگس کے اندر اور وہ نیو پلیٹونک تھاٹس ہیں
अगर हम सिर्फ इस नियो के वर्ड को ही देखें तो इसका ये मतलब होता है कि किसी चीज़ की न्यू और रिवाइव्ड फॉर्म। तो हम ये कह सकते हैं कि प्लेटो की जो थिंकिंग थी उसको रिवाइव करके, उसको मॉडिफाई करके, बेशक फाराबी उससे इंस्पायर्ड थे बट ही हैज़न्ट कॉपीड हिज थिंग्स। और उन्होंने जो भी न्यू मटेरियल अपनी राइटिंग्स में लिखा, उन्होंने जो उनका जो पॉलिटिकल वर्क था फाराबी का, उसमें उन्होंने न्यू मटेरियल लिया वहाँ से, लोकल सोर्सेस से जहाँ वो रहते थे, वहाँ की चीज़ें ऑब्जर्व की, और फिर उसके बाद उन्होंने अपनी पॉलिटिकल फिलॉसफी बिल्डअप की। अब हम एक नज़र डालते हैं कि फाराबी की पॉलिटिकल वर्क्स कौन कौन से हैं। वैसे तो फाराबी ने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, बहुत सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर किताबें लिखी हैं, लेकिन हम पर्टिकुलरली यहाँ पे उनके पॉलिटिकल वर्क्स के ऊपर नज़र डालेंगे। और उसमें एक है समरी ऑफ प्लेटोज लॉज, जो प्लेटो का की बुक थी लॉज, उसकी उन्होंने समरी लिखी। इसके अलावा जिसको द पॉलिटिकल रजीम कहते हैं इंग्लिश में, इसी तरह आराउल अहलल मदीनतुल फदीला, जिसको हम कहेंगे द प्रिंसिपल्स एंड ओपिनियन ऑफ द पीपल ऑफ द वर्चुअस सिटी, और इसके अलावा जवामी सियासा और इज्तिमाउल मदनिया। अब इन सारे पॉलिटिकल वर्क्स में से दो पॉलिटिकल वर्क्स जो कि सियासतुल मदनिया या द पॉलिटिकल रजीम और मदीनतुल फदीला द प्रिंसिपल्स एंड ओपिनियंस ऑफ द पीपल ऑफ वर्चुअस सिटी, इन दो के बारे में ये कहा जाता है कि दीज टू वर्क्स हैव नो इक्वल। सियासतुल मदनिया के अंदर उन्होंने क्या लिखा है, किस चीज़ के ऊपर फोकस किया है, तो उसमें डिफरेंसेस बिटवीन मैन एंड एनिमल्स और नीड फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ मॉडल सिटी और स्टेट, यानी कि एक मिसाली रियासत या मिसाली शहर क्यों होना चाहिए, उसकी ज़रूरत क्यों है, और आइडियल हेड ऑफ द स्टेट कैसा होना चाहिए, यानी कि एक अगर मिसाली रियासत है तो उसका मिसाली हेड किस तरह का होना चाहिए, हाकिम वहाँ का कैसा होना चाहिए, और फॉर्म्स ऑफ द स्टेट यानी कि रियासतें कितनी तरह की हैं या कितनी तरह की हो सकती हैं पॉसिबली, उनके ऊपर सियासत के अंदर ये बात की गई है। उसके अलावा जो मदीनतुल फजीला है किताब, उसके अंदर क्या है, मॉडल स्टेट किस तरह की होनी चाहिए, यानी कि एक मिसाली रियासत कैसी होगी, सॉवरिनिटी के ऊपर बात की गई है, विच वी कैन से हाकमियत, और फॉर्म्स अपोज टू ए मॉडल स्टेट, यानी कि अगर एक मिसाली रियासत है तो उसके ऑपोजिट कैसे रियासतें होंगी, और कम्युनिज्म एंड इंडिविजुअलिज्म के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया। अगर हम प्लेटो को देखें, और जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा है कि प्लेटो से इंस्पायर्ड थे फाराबी, तो प्लेटो ने कम्युनिज्म का कॉन्सेप्ट दिया था, लेकिन अगर हम फाराबी को देखें तो उन्होंने इंडिविजुअलिज्म का भी कॉन्सेप्ट दिया है। तो हम इन सारी चीज़ों को फर्दर देखते हैं। थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनन्सिएशन, विच इज़ द क्रक्स, जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट जिसकी हमने पहले बात की, थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनन्सिएशन ऑफ राइट्स, इसके ऊपर भी मदीनतुल फजीला के अंदर बात की गई है। अब हम नज़र डालेंगे कि इन दोनों बुक्स को इकट्ठा कंबाइन करके ही, कि इन दोनों किताबों में ह्यूमन इंटेलेक्ट एंड पावर्स के ऊपर किस तरह से बात की गई है। तो फाराबी ने कहा है कि जी एक है एजेंट इंटेलेक्ट और एक है गेंड इंटेलेक्ट। फाराबी के जो पॉलिटिकल थॉट्स हैं, या जो फाराबी ने कॉस्मोलॉजिकल वर्क किया है, तो उनके ख्याल में हर चीज़ का जो है वो एक है फर्स्ट कॉज, और फर्स्ट कॉज वो कहते हैं गॉड को। यानी कि मिसाल के तौर पर अगर हम कहीं बैठे हैं तो हम बैठने के काबिल क्यों हैं, क्योंकि हमारी बॉडी इस तरह से डिज़ाइन हुई है, हमारे पास बैकबोन है जो कि सपोर्ट करती है बैठने के पॉस्चर को, और अगर ये बैकबोन ना हो तो हम नहीं बैठ सकेंगे। तो ये बैकबोन कैसे बनी, ये किसने बनाई, और इसी तरह हम हर चीज़ का जब कॉज देखते जाएंगे तो करते करते जो कॉज है, जो इनको सब चीज़ों को बनाने वाला है, वो है गॉड या अल्लाह ताला है। तो फाराबी ने ये कहा है कि जो एजेंट इंटेलेक्ट है, एजेंट इंटेलेक्ट इज़ एन एमिनेशन ऑफ द फर्स्ट कॉज, और यही वो चीज़ है जो कि इंसान को जानवरों से मुख्तलिफ बनाती है, यानी कि डिफरेंस बिटवीन मैन एंड अदर टेरेस्ट्रियल एनिमल्स एजेंट इंटेलेक्ट है। एजेंट इंटेलेक्ट ही वो चीज़ है जो इंसान को बाकी जानदारों से अलग बनाती है। और फाराबी ने ये कहा एक और इंटेलेक्ट है विच इज़ गेंड इंटेलेक्ट। तो एजेंट इंटेलेक्ट इंस्पायर्स मैन इंटेलिजेंस टू बी अराउज्ड टू द एक्टिविटी नेम्ड गेंड इंटेलेक्ट, यानी कि गेंड इंटेलेक्ट एक अकॉयर्ड इंटेलेक्ट है।
फराबी ने इसको सन के साथ भी रिलेट किया, ये कहते हुए कि एजेंट इंटेलेक्ट को हम सन से रिलेट कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि जैसे सन है, सनलाइट की प्रेजेंस में वी आर एबल टू सी। अगर हमारे पास सिर्फ साइट है, हमारे पास देखने की पावर है, वो उस वक्त तक काम नहीं करेगी जब तक रोशनी नहीं होगी, हम अंधेरे में नहीं देख सकते। तो जो एजेंट इंटेलेक्ट है वो इज़ लिंक्ड टू द सन विच गिव्स लाइट टू द आइज़, एंड विदाउट विच हम देखने की ताकत होते हुए भी देख नहीं सकते। फिर उन्होंने ये बात की है कि इंसान के पास कितनी तरह की पावर्स हैं। एक तो उसके पास है पावर ऑफ रीज़न, जिससे हम अच्छे बुरे के अंदर फ़र्क करते हैं, नुकसान और फ़ायदे में फ़र्क करेंगे, क्या चीज़ मॉरली एक्सेप्टेबल है और क्या नहीं है इसके अंदर फ़र्क करेंगे। ये पावर ऑफ रीज़न है और ये इंसानों के पास है, ये एनिमल्स के पास नहीं है। इसी तरह पावर ऑफ थिंकिंग जो है, या पावर टू रिटेन थिंग्स जो हो चुकी हैं उनके बारे में, वो पावर है मैन के पास। और पावर ऑफ फीलिंग है, जिसके अंदर 5 सेंसेस भी आ जाती हैं। और पावर ऑफ कंटेंशन, जिसमें लव, हेट, एंगर, ट्रूथ, ये सारे फीलिंग्स आएंगी। तो इसमें से जो लास्ट टू हैं, जो पावर ऑफ फीलिंग है एंड पावर ऑफ कंटेंशन है, ये मोस्टली एनिमल्स के पास ये होती हैं, और ऊपर वाली जो पावर्स हैं उसमें से एनिमल्स के पास पावर्स नहीं होती हैं। सो द पावर ऑफ रीजनिंग इज़ द मेन पावर जो कि इंसान को दूसरे जानदारों से मुख्तलिफ बनाती है। इंसान रीजनिंग कर सकता है, इंसान सोच सकता है फाराबी के मुताबिक। फिर फाराबी बात करते हैं ह्यूमन ग्रुपिंग्स के बारे में, कि ह्यूमन ग्रुपिंग्स जो हैं वो दो तरह की हैं। एक हैं परफेक्ट ग्रुपिंग्स और एक हैं इम्परफेक्ट ग्रुपिंग्स। इम्परफेक्ट ग्रुपिंग्स के अंदर कौन कौन सी ग्रुपिंग्स आएंगी? इसमें गाँव आ जाएगा, गाँव में रहने वाले लोग इम्परफेक्ट ग्रुप में रह रहे हैं, और वार्ड्स ऑफ द सिटी ही हैं, यानी कि अगर एक डिस्ट्रिक्ट के डिफरेंट एक शहर एक डिस्ट्रिक्ट के इलाके हैं, उनको हम वार्ड्स ऑफ द सिटी कह सकते हैं। और इसके अलावा जो कलेक्शंस ऑन द रोड्स हैं, या हॉल्टिंग प्लेसेस पर हैं, या कहीं पे भी जो लोगों के ग्रुप्स हैं, ही सेड के ये सारे जो हैं इम्परफेक्ट ग्रुप्स हैं। अब अगर एक शहर के अंदर रोड्स हैं और हॉल्टिंग प्लेसेस हैं और वहाँ पे लोग हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि वो इम्परफेक्ट ग्रुप, वी कैन से दैट दिस इम्परफेक्ट ग्रुप इज़ लीडिंग टू द फर्स्ट और द स्मॉलेस्ट परफेक्ट ग्रुप विच इज़ सिटी। सिटी के बाद नेक्स्ट जो मिडिल परफेक्ट ग्रुप है वो है नेशनैलिटी, यानी कि गांव, देहात या रोड्स के ऊपर जो लोग इकट्ठे हो रहे हैं, या और जो छोटे इलाके हैं, वो सारे मिलकर बना रहे हैं ग्रुप्स इम्परफेक्ट। और इम्परफेक्ट ग्रुप्स से जो स्मॉलेस्ट परफेक्ट ग्रुप बन रहा है वो है सिटी। और उसके बाद जो नेक्स्ट मिडिल परफेक्ट ग्रुप है वो है नेशनैलिटी, जहाँ पे एक कंट्री के अंदर जो रहने वाले बहुत सारे लोग हैं वो एक नेशन कहलाएंगे। और उसके बाद जो द लार्जेस्ट परफेक्ट ग्रुप है वो है मैनकाइंड, जो कि इन सब का कॉम्बिनेशन होगा। यानी कि नेशनैलिटी या एक एक अर्थ के एक टेरिटरी में रहने वाले लोग नेशनैलिटी बना रहे हैं, और एक ग्लोब में रहने वाले लोग मैनकाइंड बना रहे हैं। फाराबी कहते हैं कि ह्यूमैनिटी, ह्यूमन यूनिटी, जैसे स्मॉलेस्ट परफेक्ट ग्रुप हमने पढ़ा, विच यू वी कॉल के वो स्मॉलेस्ट परफेक्ट यूनिट है, जो कि सिटी है। तो ये यूनिटी बनने में क्या प्रॉब्लम्स हैं? तो फाराबी कहते हैं कि कुछ नेचुरल प्रॉब्लम्स हैं और कुछ आर्टिफिशियल प्रॉब्लम्स हैं। नेचुरल प्रॉब्लम्स क्या हो सकते हैं? जियोग्राफिकल फैक्टर्स, कि एक जगह पे रहने वाले जो लोग हैं वो एक तरह के कस्टम्स और वैल्यूज़ रखते हैं, वो एक तरह के जियोग्राफी के अंदर रहने के आदी होते हैं, और उन्हीं के मुताबिक वहाँ के रस्म व रिवाज, वहाँ का रहन सहन होता है। विच पोजेज ए बैरियर टू द ह्यूमन यूनिटी। और इसी तरह वहाँ का जियोग्राफिकल फैक्टर्स से क्लाइमेट वहाँ का डिटर्मिन होता है, हैबिट्स एंड कस्टम्स डिटर्मिन होते हैं। जैसे गर्म इलाकों में रहने वाले लोग और सर्द इलाकों में रहने वाले लोगों के एटीट्यूड्स में, उनके रहने के तरीक़ों में फ़र्क होता है। और आर्टिफिशियल बैरियर टू ह्यूमैनिटी, अब फाराबी ने कहा, लैंग्वेज है, क्योंकि एक इलाके के रहने वाले लोगों को लैंग्वेज अगर यूनाइट करती है कि वो आपस में एक दूसरे की बात समझ सकते हैं, तो वहीं ये एक बैरियर इस तरह से है कि वो दूसरे इलाके के लोग, जहाँ पे वो लोग वो लैंग्वेज नहीं बोलते, वहाँ के लिए वो एक बैरियर है, क्योंकि वो उनको यूनाइट नहीं करी, वो उनको सेपरेट करी है। अगर कोई ऐसा इंसान जिसको
वो लैंग्वेज नहीं आती जिस एरिया में वो जा रहा है, तो वो वहाँ पे अपने आप को ऑस्ट्रोसाइज्ड फील करेगा. फॉर एग्जांपल, एक ऐसा इलाका है जहाँ पर सिंधी बोली जाती है, और वहाँ के लोगों को सिंधी के अलावा कोई और ज़बान नहीं समझ में आती, तो वो शख्स जिसको सिंधी नहीं आती, वो वहाँ जाके उनसे कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा और वो एक बैरियर बन जाएगा. सो फाराबी के मुताबिक लैंग्वेज इज़ एन आर्टिफिशियल बैरियर. आर्टिफिशियल बैरियर उन्होंने क्यों कहा? क्योंकि ये मैन मेड है. लैंग्वेज नेचर की तरफ से नहीं है, लैंग्वेज मैन मेड चीज़ है. जियोग्राफिकल फैक्टर मैन मेड नहीं है, ये नेचर की तरफ से हैं, इसलिए ये नेचुरल कॉजेज़ हैं. और लैंग्वेज मैन मेड है, इसलिए फाराबी ने कहा कि ये आर्टिफिशियल बैरियर है. इन सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बात करने के बाद अब हम चलते हैं मेन इशू, व्हिच इज़ थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन ऑफ राइट्स. थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन ऑफ राइट्स क्या है? रिनंसिएशन का क्या मतलब है? रिनंसिएशन को हम कह सकते हैं त्याग देना, कुर्बान कर देना. आगे बढ़ने से पहले एक नज़र हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर. यू कैन ऑल्सो फॉलो अस ऑन आवर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स. क्या आप जानते हैं कि आज का दिन तारीख में क्यों अहम है? अगर नहीं तो हमारे इंस्टाग्राम पेज पर आइए, यहाँ आपको हर दिन की तारीख से मुतालिक मालूमात मिलेंगी. हमें ट्विटर पर फॉलो कीजिए, हमारा हैंडल है @thegkquestions. वी हैव ऑल्सो क्रिएटेड ए होल प्लेलिस्ट ऑन एसे राइटिंग ऑन आवर यूट्यूब चैनल. गो एंड चेक इट आउट. यू कैन ऑल्सो सेंड अस योर क्वेरीज ऑन आवर ईमेल. All the links are given in the description box below. तो फाराबी के मुताबिक थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन ऑफ राइट्स इंसान को हैप्पीनेस तक ले जाती है. उनका गोल ये है कि दुनिया में भी खुशी एंड हेयर आफ्टर में भी हैप्पीनेस. और उस हैप्पीनेस को अचीव करने के लिए उन्होंने कहा कि थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन ज़रूरी है. और थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन का गोल है कि पीसफुल स्टेट हो और लिबर्टी हो सिटीजन्स के पास, यानी कि स्टेट में जो भी रियासत हो वहाँ अमन व अमान हो, वहाँ पे ओप्रेशन ना हो, वहाँ के लोग खुश हों, वहाँ के लोगों को उनके राइट्स मिलें. लेकिन उसके लिए क्या ज़रूरी होगा? उसके लिए कुछ पीपल उन्होंने कहा कि नेचुरली वीक होते हैं. वो फिज़िकली वीक भी हो सकते हैं, वो मेंटली वीक भी हो सकते हैं, वो किसी भी तरह से वीक हो सकते हैं बाय नेचर, यानी कि उसमें उनका कोई फॉल्ट नहीं है, वो पैदा ही ऐसे हुए हैं. हर किसी के पास डिफरेंट एबिलिटीज़ कैपेसिटी होती है, तो वो नेचुरली फिज़िकली और मेंटली वीक हैं. ऑन द अदर साइड कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि क्रूल होंगे, जो क्लेवर होंगे, जो ओवरबेयरिंग होंगे, जिनके पास फिज़िकल स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी या जिनके पास मेंटल एबिलिटीज़ ज़्यादा होंगी. अब ये दो तरह के लोग हैं, तो क्या होगा कि जो क्रूअल और क्लेवर और ओवरबेयरिंग लोग होंगे वो नेचुरली वीक और फिज़िकली या मेंटली वीक लोगों को ओप्रेस करेंगे, वो उनके हुकूक छीन सकते हैं, वो उनके साथ जुल्म सितम कर सकते हैं, वो उनके साथ डिसऑनेस्ट हो सकते हैं, वो उनके साथ किसी भी तरह से बुरा सलूक कर सकते हैं. तो ये हो गई डिस्क्रिपेंसीज. इन डिस्क्रिपेंसीज को की वजह से सोसाइटी मेंटेन नहीं रह सकती है और सोसाइटी में अमन नहीं रह सकता है. तो इसलिए उन्होंने कहा कि इन डिस्क्रिपेंसीज की वजह से, क्योंकि कुछ लोग नेचुरली वीक हैं, कुछ लोग नेचुरली स्ट्रांग हैं, तो इनको दूर करने के लिए हमें चाहिए होगी थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन. थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन जब होगी तो हम सोसाइटी को मेंटेन कर सकते हैं, सोसाइटी का प्रॉपर स्ट्रक्चर मेंटेन कर सकते हैं, और उसी की वजह से एक पीसफुल स्टेट बनेगी. जब सोसाइटी में अमन अमान होगा तो स्टेट में अमन अमान होगा और लिबर्टी होगी सिटीजन्स के पास, वो खुश होंगे. सो थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन क्यों है? हाँ, कुछ लोग नेचुरली वीक हैं और कुछ लोग नेचुरली स्ट्रांग हैं, और इस इम्बैलेंस को दूर करने के लिए जो इनकी क्रूअल की वजह से हो सकता है कि जो स्ट्रांग लोग होंगे वो वीक लोगों को ओप्रेस करेंगे, उनके साथ ज्यादती करेंगे, ये नहीं होना चाहिए. और इसके अगर ये होगा तो सोसाइटी के अंदर अमन अमान नहीं होगा और स्टेट पीसफुल नहीं होगी. लेकिन हमारा गोल तो है कि हमें पीसफुल स्टेट चाहिए और लिबर्टी भी चाहिए, तो उसके लिए हमें एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत होगी जहाँ पे हम म्यूचुअली काम करें, यानी कि काइंड ऑफ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप हो, दोनों का फ़ायदा हो, जो अपने थोड़े हुकूक त्याग रहा है उसका भी फ़ायदा हो और जिसको हुकूक मिल रहे हैं उसका भी फ़ायदा हो. और इस कंडीशन को हम कह देंगे कि इसमें जो सिटीजन्स हैं वो इंडिपेंडेंट हैं, उनके पास फ्रीडम है और
उनके पास लिबर्टी है एंड एट द सेम टाइम जो रियासत है वहाँ पे भी अमन व अमान है. तो उसके लिए इस डिस्क्रिपेंसी को दूर करने के लिए हमें क्या करेंगे कि पीपल गैदर टुगेदर कंसिडर द स्टेट ऑफ अफेयर्स एंड ईच ऑफ देम गिव्स अप इन फेवर ऑफ अदर बाय ए पार्ट बाय विच ही वुड हैव ओवर पावर्ड हिम. यानी कि जो लोग किसी तरीके से जिस पावर को यूज़ करते हुए दूसरे को नुकसान पहुँचा सकते हैं वो अपने उन राइट्स को कुर्बान कर देगा, वो अपने उन राइट्स को छोड़ देगा कि एक माहदे के तहत और एक ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाएगी जिसमें हर तरफ अमन व अमान हो. ये बिल्कुल इसी तरह से ही है जब जब हम किसी इदारे में जाएं तो हमें वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना होता है, या जब आप किसी से कोई एग्रीमेंट कर रहे होते हैं तो उसमें कुछ शरायत व ज़वाबित होते हैं और जिनको फॉलो करना होता है और दोनों पार्टियों को उनसे फ़ायदा हो रहा होता है. तो ये इसी तरह का एक रिलेशनशिप होगा और इस थ्योरी को हम कह देंगे थ्योरी ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन ऑफ राइट्स, जहाँ पर म्यूचुअली लोग अपने राइट्स को छोड़कर और एक दूसरे के फ़ायदे के लिए उन राइट्स को कुर्बान कर देंगे और उससे स्टेट के अंदर अमन व अमान हो जाएगा. इसकी छोटी सी मिसाल हम इसी तरह से ले सकते हैं कि जैसे इस्लाम में कहा गया है कि आपने अपने हमसाये का ख्याल रखना है, तो वो दोनों हमसायों के ऊपर ज़िम्मेदारी है कि एक दूसरे का ख्याल रखें. सिर्फ अगर एक जो है वो ख्याल रखेगा और दूसरा उन चीज़ों का ख्याल नहीं रखेगा तो वो म्यूचुअल रिनंसिएशन नहीं होगी. मिसाल के तौर पे अगर हम अपने घर में हैं तो हम चाहें तो बहुत ऊंची आवाज़ में म्यूज़िक लगा सकते हैं जो घर से बाहर जा रहा हो और साथ वाले को बेशक वो तंग भी कर रहा हो, लेकिन अगर दोनों हमसाए इस बात का ख्याल रखें कि हमने इतनी आवाज़ में नहीं लगाना म्यूज़िक कि वो किसी और को तकलीफ़ दे या उसके काम में कोई खलल हो, तो ये एक काइंड ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन होगी कि दोनों, हालांकि हमारे पास राइट ये है कि हम जो चाहें करें लेकिन हम एक दूसरे का ख्याल करते हुए अपने राइट्स को छोड़ देंगे. वी कैन से इट इज़ ए फॉर्म ऑफ म्यूचुअल रिनंसिएशन. फिर फाराबी ने कुछ बताई हैं बातें रईसुल अव्वल या द फॉरमोस्ट लीडर है उसके बारे में. जो फॉरमोस्ट लीडर होगा वो सुप्रीम हेड होगा और उसके पास सॉवरेनिटी होगी, यानी कि उसके पास हाकमियत है और ही वुड बी द मॉडल हेड ऑफ़ द स्टेट, यानी कि वो एक मिसाली हुक्मरान होगा और ही शुड बी सुपीरियर ओवर और अदर ह्यूमन बीइंग्स, यानी कि वो रियासत में बाकी जितने भी लोग हैं उनसे सुपीरियर होना चाहिए. सुपीरियर होने की क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं ये आगे हम बात करेंगे कि वो किस बेस पे हम उसको सुपीरियर मानेंगे, उसके अंदर क्या वो क्वालिटीज़ हैं कि हम उसको सुपीरियर माने. फिर फाराबी ने वो क्वालिटीज़ और वो कैरेक्टरिस्टिक्स बता दिए हैं कि ये 12 कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए एक सुप्रीम फॉरमोस्ट लीडर के अंदर, रईसुल अव्वल के अंदर. एक तो ये कि वो फिज़िकली परफेक्ट हो, उसके अंदर कोई फ़िज़िकल डिसेबिलिटी ना हो. नंबर सेकंड ये कि उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो, वो चीज़ों को सही तरीके से समझ सके. तीसरी बात ये कि वो जो भी बात कही जा रही है वो उसको विजुलाइज़ कर सके. चौथी बात ये कि उसकी परफेक्टली रिटेंटिव मेमोरी हो, उसको चीज़ें याद रहें, वो भूले नहीं बार बार कोई बात. ये ना हो कि कोई बात कहे और उसके बाद भूल जाए और कोई और बात कह रहा हो. और क्या होना चाहिए उसके अंदर के उसके के अगर उसको कोई प्रॉब्लम बताया जाए तो वो फ़ौरन से उसके रूट कॉज को जान सके, वो उसकी इतनी एबिलिटी हो कि वो उस मसले को समझे और ये सोचे कि इसकी जड़ कहाँ से है, ताकि वो उस जड़ को ख़त्म करें. प्रॉब्लम ख़त्म करने के लिए उसकी जड़ को ख़त्म करना ज़रूरी होता है. और कम से कम बात करके वो ज़्यादा से ज़्यादा बात कन्वे भी कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा बात को समझ भी ले. और शनिंग ऑफ प्लेफुलनेस हो, वो बेकार की एक्टिविटीज़ में ना इन्वॉल्व हो. और क्या होना चाहिए उसका कंट्रोल हो अपने ऊपर, कि वो अपने खाने पीने अपनी सारी डिज़ायर्स को किस तरह से कंट्रोल कर सकता है और उनको मॉडरेट लेवल पर रखे, उनको ओवरपावर ना होने दे. और वो सच को पसंद करता हो और वो झूठ को डिसलाइक करता हो और उसके पास उसका दिल बड़ा हो और वो जस्टिस का लव रखता हो, वो ज़्यादा से ज़्यादा जस्टिस करे, वो लोगों के दरमियान इंसाफ करे. और फियरलेस हो वो, जब भी कोई उसने डिसीजन लेना है, यहाँ पावर ऑफ टू डिस्ट्रीब्यूट जस्टिस है, किसी को इंसाफ देना है तो वो फियरलेस होकर दे. और इसी तरह 12th ये के पोजेशन ऑफ ए सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वेल्थ. अब चूंकि ये 12 क्वालिटीज़ जो फाराबी ने बताई हैं, तो वो क्योंकि इस्लामिक पॉलिटिकल फ़िलासफ़र थे तो
उन्होंने इस्लामिक हिस्ट्री को ही देखकर सामने रखते हुए ये चीज़ें कंक्लूड की होंगी, तो किस तरह से उन्होंने वो कर सकते हैं कि ये वही क्वालिटीज़ हैं जो कि हम कह सकते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, हु वाज़ द हेड ऑफ़ द स्टेट, जो मदीना की रियासत में हेड थे, जो कि पैगंबर थे, उनके अंदर ये क्वालिटीज़ थी सारी, जो कि एक परफेक्ट एक फॉरमोस्ट लीडर के अंदर होनी चाहिए। और फिर ये कि हमने जो शुरू में पढ़ा कि फ़र्स्ट कॉज, यानी कि सारी चीज़ें जो हैं वो फ़र्स्ट कॉज की तरफ ये लेके जाती हैं, और जो फ़र्स्ट कॉज यानी कि जो गॉड है, उसी से ये सारी चीज़ें इंसान तक आ रही हैं। तो जो सुप्रीम हेड होगा उसको करीब होना चाहिए अल्लाह के, और वो अल्लाह से डरता होगा, और उसके अंदर ये वाली सारी क्वालिटीज़ होंगी। इन क्वालिटीज़ को हम कैसे याद रख सकते हैं कि हम इमेजिन करें प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि उन्होंने उनके अंदर क्या क्या ये क्वालिटीज़ थी, कि वो सच बोलते थे और फिज़िकली परफेक्ट, उनकी ग्रेट अंडरस्टैंडिंग थी, फहमो फरासत थी। अगर हम मिसाक़े मदीना देखें या फिर मेडिनन कॉन्स्टिट्यूशन देखें या सुलह हुदैबिया देखें, तो इन सब चीज़ों के अंदर हमें उनकी फहमो फरासत बहुत ज़्यादा नज़र आती है। तो जो फाराबी ने फॉरमोस्ट लीडर की क्वालिटीज़ बताई, उसके अंदर भी यही वाली सारी चीज़ें आ रही हैं कि रिटेंटिव मेमोरी होनी चाहिए, पावर टू गेट टू द रूट ऑफ़ द थिंग्स, और फिर ये कि फियरलेसनेस एंड पावर टू डिस्ट्रीब्यूट जस्टिस। जैसे हमारे पास एक एग्जांपल है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून लाई गई, फातिमा नाम था उसका, जिसने चोरी की थी और वो किसी अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इसको सज़ा दूंगा, क्योंकि अगर इस बेस के ऊपर ये नहीं हो सकता कि अगर ये किसी अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है तो इसको सज़ा ना मिले, अगर इसकी जगह मेरी बेटी फातिमा भी होती तो भी उसको सज़ा मिलती। तो जस्टिस प्रोवाइड करते हुए एक फॉरमोस्ट लीडर को फियरलेस होना चाहिए। तो फाराबी जो हमें एक फॉरमोस्ट लीडर का कॉन्सेप्ट दे रहे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा करीब है एक पैगंबर के अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनसे। तो क्या अब ये ज़रूरी है कि किसी एक इंसान के अंदर ये सारी क्वालिटीज़ पाई जाएं, जो कि पॉसिबल अगर ना हो? अगर आपको कोई ऐसा इंसान नहीं मिल रहा जिसके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ हैं, तो फिर क्या करें रईसुल अव्वल के लिए? तो उसके अंदर तीन आगे ऑप्शंस हैं। एक तो ये कि इफ़ ऑल दीज क्वालिटीज़ आर नॉट फाउंड इन वन मैन, अगर एक आदमी के अंदर नहीं है तो क्या करें जी? फिर एक ऐसा आदमी हम चूज़ कर सकते हैं, या एक ऐसा आदमी फॉरमोस्ट लीडर होना चाहिए जिसमें 5 या 6 क्वालिटीज़ हों इनमें से। और अगर एक ऐसा आदमी भी नहीं मिल रहा जिसमें इनमें से आधी, यानी कि 5 या 6 क्वालिटीज़, 12 क्वालिटीज़ हैं तो उसमें से 5 या 6 होंगे, तो ऑलमोस्ट 50% बनता है, यानी कि 50% भी वो क्वालिटीज़ नहीं हैं अगर किसी के अंदर, तो क्या होगा? एक ऐसा लीडर चूज़ करेंगे जो किसी ऐसे इंसान के ज़ेरे तरबियत रहा हो, जिसका ब्रॉटअप किसी ऐसे इंसान ने किया हो जिसके अंदर वो क्वालिटीज़ हों। और अगर हमें कोई ऐसा इंसान भी नहीं मिल रहा जिसका ब्रॉटअप ऐसे इंसान के अंदर के नीचे हुआ हो जिसके अंदर वो क्वालिटीज़ हों, तो फिर क्या करेंगे? काउंसिल बना ली जाएगी 2 या 5 लोगों की, और उसके अंदर कलेक्टिवली उन लोगों के अंदर वो क्वालिटीज़ पाई जाएं, और वन ऑफ देम जो है वो हाकिम कहलाएगा। इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस वेराइटीज़ ऑफ द स्टेट्स अकॉर्डिंग टू फाराबी एंड इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द स्टेट।